पियाजियो ने नई आपे ऑटो DX 3-सीटर LPG पैसेंजर ऑटो रिक्शा को नई वाटर-कूल्ड इंजन तकनीक के साथ पेश किया। वाहन की एक्स-शोरूम कीमत 2,15,000 भारतीय रुपए है। पियाजियो आपे ऑटो DX एक 395 घन सेंटीमीटर सिंगल सिलेंडर वाटर-कूल्ड LPG इंजन द्वारा संचालित है, जो 3,400 परिक्रमण प्रति मिनट पर 10.6 bhp की अधिकतम शक्ति और 14.6 परिक्रमण प्रति मिनट पर 24.69 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क देता है। वाहन का अंकुश भार 464 किलोग्राम है। फ्यूल टैंक की क्षमता 18 लीटर LPG वाटर कैपेसिटी और 2.8 लीटर पेट्रोल है। फ्रंट सस्पेंशन हाइड्रोलिक स्प्रिंग के साथ हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक शॉक अब्सॉर्बर है और रियर सस्पेंशन रबर कंप्रेशन स्प्रिंग के साथ हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक शॉक अब्सॉर्बर है। वाहन का ग्राउंड क्लियरेंस 165 मिलीमीटर है। ब्रेकिंग कर्तव्यों को ड्रम ब्रेक हाइड्रोलिक रूप से सक्रिय। नया वाटर कूल्ड इंजन पावर, पिकअप, माइलेज और मेंटेनेंस के मामले में बेस्ट परफॉर्मेंस देता है। वाहन की कुल लंबाई 2,940 मिलीमीटर है। वाहन की कुल चौड़ाई 1,465 मिलीमीटर और समग्र ऊंचाई 1,750 मिलीमीटर है। सकल वाहन का वजन 764 किलोग्राम है। वाहन की अधिकतम ग्रेडेबिलिटी 21% है। आपे ऑटो DX की विशेषताओं में स्टाइलिश डैशबोर्ड, बड़ी हुड की ऊंचाई, स्टाइलिश नया रूप, अधिकतम ढाल, अधिक शक्ति, अधिक टोक, अधिक लाभ और कम रखरखाव शामिल हैं।